बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हो आप सब लोग? ठीक हो? मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। तो आज बहुत दिन के बाद अम्बरनाथ में बारिश रुकी है एंड तुम लोग को पता है 8 दिन से बारिश आ रही है अम्बरनाथ में। बॉम्बे में नहीं हो रही बट अम्बरनाथ में हो रही है। तो आज ब्लॉग नहीं करेंगे, आज सिनेमैटिक वीडियो बनाने वाला हूँ मैं नेचर का, वाटरफॉल का। सो आज ब्लॉग नहीं, ब्लॉग इंशाल्लाह बकरीद के बाद आएगा और अच्छा ब्लॉग आएगा। एंड इतने दिन से मेरे को बहुत पहले वीडियो बनाने का था बट बारिश की वजह से बना नहीं पाया। आज क्लाइमेट थोड़ा ओपन दिख रहा है, सो आज मूड बना सिनेमैटिक वीडियो बनाने का। तो आज सिनेमैटिक वीडियो देखेंगे, आज ब्लॉग नहीं वीडियो देखेंगे। सो चलो चलते हैं, दिखते हैं तुमको। मैं मेरे से जितना परफेक्ट हो सकता है मैं तुमको बताऊँगा। सो स्टे ट्यून।
club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up the bag and fill up the plate. फाइनली हम लोग जहाँ पे आने का था हम लोग वहाँ पे आ गए, एकदम टॉप पे आ गए। हम लोग ने बोला था तुमको टॉप पे आएंगे, सो तुमको नज़ारा बताता हूँ। Singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. I'm in love with your body. गाइस, आज का वीडियो यही खत्म करते हैं। तुम लोग देखा मैंने वाटरफॉल बताया, मैंने फूल घास इतना कुछ बताया नहीं, क्योंकि बारिश हो रही थी एंड बारिश में कैमरे में पानी भी लग गया। सो ये ब्लॉग तो नहीं बोल सकते इसको, बस सिनेमैटिक वीडियो मैं ट्राई कर रहा था, बट बिकॉज मैं सीख रहा था एंड मेरे को जितना है मैंने बनाया, और परफेक्ट होने टाइम लगेगा थोड़ा। सो एंड ब्लॉग तो इसके बाद आएगा, क्योंकि बारिश इतनी हो रही थी। सो आज बारिश नहीं थी, इसके लिए मैंने वीडियो बनाया। एंड तुम लोग को मैं थैंक यू बोलना चाहता हूँ, क्योंकि फर्स्ट वीडियो में एक दिन में कुछ 100+ सब्सक्राइबर थे, जो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। दूसरों यूट्यूबर का पता नहीं, बट मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। मोर देन 95 लाइक्स थे एंड व्यूज़ कुछ एक दिन में 430 क्रॉस थे व्यूज़, तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। एंड जिसने सब्सक्राइब किया उसको भी थैंक यू, जिसने नहीं किया उसको भी थैंक यू, एंड जिसने शेयर किया उनको भी थैंक यू। ऐसे सपोर्ट करते रहेंगे तो और आगे कंटेंट आते रहेंगे। आज बारिश नहीं थी, इसके लिए मैंने सोचा सिनेमैटिक वीडियो बनाऊँ, क्योंकि मैं सीख रहा था, मैं बहुत दिन से सीख रहा था और मुझे ट्राई करना था। सो मेरे से जितना बेस्ट हुआ मैंने बनाया। तो अभी ब्लॉग का सोचा है इन 5 के दिन जाने वाले ब्लॉग के शूट के लिए, उसका अपडेट मैं इंस्टाग्राम पे दूंगा। अगर इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो नहीं करते हो तो ये नाम है मेरा, नदीम शेख NS। इंस्टाग्राम पे फॉलो करो एंड लिंक बायो में दिया है, तुम लोग चेक कर, डिस्क्रिप्शन में दिया है लिंक, तुम लोग चेक कर सकते हो। एंड बस इतना ही बोलना था। एंड और क्या बोला, ऐसे ही सपोर्ट करते रहो। सो अभी हम लोग एकदम टॉप पे, तुम लोग को मैंने वीडियो के एंडिंग में दिखा, एकदम टॉप पे ऊपर आने के लिए बहुत टाइम लगा शूट वूट करने के लिए। एंड हमारी छतरी भी फट गई, मेरे शूज़ भी फट गए। सो अभी नीचे जाने के लिए अभी यहाँ से टाइम लगेगा, कुछ आधा घंटा कुछ लगेगा, क्योंकि हम लोग एकदम टॉप पे एंड बारिश भी अभी शुरू हो रही है। अभी टाइम हो रहा है 6:30, सो अंधेरा हो जाएगा, फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। बारिश भी शुरू हो रहा है। सो उसके लिए अगर तुम लोग को वीडियो पसंद आया सो मस्ट लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल। सो मिलते हैं अगले वीडियो में। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, स्टे ब्लेस्ड, स्टे ट्यून एंड स्टे हैप्पी। अल्लाह हाफिज़।